हेलो एवरीवन। आज मैं आपको ये गिलोय की बेल दिखा रही हूँ। इसकी सबसे पहले तो खासियत ये है कि ये कहीं भी आसानी से लग जाती है। तो ये हमारे घर के चारों तरफ झाड़ियों में देखिए किस तरह से फैली हुई है, बहुत ज़्यादा। दूसरा ये है कि गिलोय कोविड के बाद एक बहुत ही प्रचलित नेम आयुर्वेदिक औषधि के नाम से जानी जाती है। हम सभी जानते हैं कि गिलोय एक एंटीऑक्सीडेंट और एंटीवायरल है, और दूसरा ये बुखार को भी कम करने में बहुत ही उपयोगी औषधि है। और जो शुगर से ग्रसित लोग हैं, अगर वो इसका सेवन करते हैं तो उन्हें इसका बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। ये एक आयुर्वेदिक औषधि है।